अरे सुनो, ये तीनों लोग चारों लोग आएंगे, ठीक है? तुम वीडियो बनाना, जितनी ब्राइटनेस इसने करी उतनी का रखना, देख लो एक बार। इतनी रखो। अबे हाँ उसमें करना ना, बस वीडियो बनाना, बस बैठने से कोई ब्राइटनेस अच्छी होगी। देखो तुम दोनों पीछे इसके पीछे साथ ही आना चाहते हो। अंजलि के साथ। अरे अब काटो यार, अब बुला लो। हाँ सही कह रहा, अभी बना लेगा उससे किस आप आए यार? अबे नहीं वो बच्चे हैं क्या? अबे वो नीले वाले बुला लो यार, नीला वाला आ नहीं।